यार पन्नी उतरने के बाद तो यार इसकी लुक ही चेंज हो गई है यार। अच्छा, इसमें आपको दोनों कलर अवेलेबल। ये है थंडर की डेजलर, तो बड़ा खूबसूरत लग रहा है। जो होता है इसके अंदर राइजन के आप मुख्तलिफ प्रोसेसर लगा सकते हैं। 5600 5700 जाएगी। 850 वाट मिनी वाली सही है। ये Z4 ये बिल्कुल यही कहना चाह रहा था अगर हम तो भी DDR5 256 बिट हो जाता है। ये ज़बरदस्त यार। 850 वाट है गेमर्स की। ये आपको मिलेगी 23,000 की। ये है बोस की गॉडजिला। ज़बरदस्त मशीन माशाल्लाह। अच्छा, ये 8 GB वाला हो। एक तरह कंप्यूटर याद रखिएगा। क्या बात है यार, ये देखिए हसीन चीज़ सामने आई निकल। GTX मिल जाएगा। ये 1660 सुपर। ठीक है। ये है OC एडिशन होता है Asus टफ गेमिंग। ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक ठाक होंगे, जहाँ होंगे इंशाल्लाह खैर खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, मैं रेहान अहमद और आप मेरा चैनल देख रहे हैं वर्ल्ड टू वर्ल्ड विद रेहान। व्यूअर्स, मैं इस वक्त आप मेरे पीछे सारे देख रहे होंगे गेमिंग, यानी कि गेमिंग PC और इससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं और जो गेमिंग लवर हैं उनके लिए एक बेहतरीन वीडियो ये होने वाली है। और मतलब मैं क्या कहूँ आपको, ये बस स्टार्ट होगी ना तो फिर आपको मज़ा आएगा। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को और बहन भाइयों को दिखाइएगा ताकि वो भी इन प्राइसेस और इन चीज़ों से फ़ायदा उठा सकें। तो सबसे पहले चलते हैं भाई की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सर? तारुफ करा दीजिए, व्हाट्सअप नंबर बता दीजिए और एड्रेस बता दीजिए। हाँ, सबसे पहला मेरा नाम है सैयद हमजा हुसैन ज़बरदस्त हो गया। और शॉप का एड्रेस है नाज प्लाजा MA जीना रोड पर मार्केट पड़ती है। और इकरा कंप्यूटर के नाम से शॉप है। ज़बरदस्त। G168 नंबर है, शॉप नंबर। ज़बरदस्त। और G161 शॉप नंबर। आमने सामने हमारी शॉप, दोनों शॉप आपकी जी। है मतलब के। ठीक हो गया। अच्छा हमजा भाई ये बताइए कि फिर आपका जो पेमेंट का तरीक़ेकार है, COD में एडवांस लेते हैं या क्या तरीक़ेकार है आपका? भाई टोटली हमारा एडवांस पर है। अच्छा। और कोई भी चीज़ जैसे कोई वीडियो में है आपको पसंद आती है, उसका जी, मैसेज लेकर व्हाट्सएप पे आप मुझे सेंड करें, ठीक है। उसको हम आपको कोरियर करवा देंगे। जो भी मतलब कि वो जी, पसंद कोई करता भी- है कोई भी व्यूवर्स या सब्सक्राइबर या कस्टमर, तो वो आपको स्क्रीनशॉट देगा, आप जी। उसको सारी चीज़ें समझा देंगे जी। और उसके बाद आप उसकी वो प्राइस आपको लगा देगा, देन आप उसको डिलीवर कर देंगे, चाहे वो किसी भी TCS हो या लीपर्ड हो या कोई भी हो। कोई भी आइटम हो। व्यूवर्स, आपने तमाम चीज़ें नोट कर ली होंगी। ये टोटल एडवांस पे काम करते हैं। जो चीज़ें भी आपको पसंद है, जो हम आपको दिखा रहे हैं और आपने देखा और आपको पसंद आई होगी इंशाल्लाह, तो भाई को आप स्क्रीनशॉट लेके दीजिए और वो आपको सारा तरीका बता देंगे। और इंशाल्लाह एडवांस आप पेमेंट घबराइए मत, दुकान दे के बैठे हुए हैं, भागेंगे नहीं इंशाल्लाह ताला। ऐसे ही हमजा भाई? इंशाल्लाह। ठीक है। तो व्यूवर्स, हम ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं और बिना टाइम ज़ाय के प्रॉपर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हमजा भाई, कहाँ से दिखाना शुरू कर रहे हैं गेमिंग के हवाले से? भाई सबसे पहले हम चलते हैं ग्राफिक्स कार्ड की तरफ, वहाँ से स्टार्ट करते आइए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, स्टार्ट कीजिए भाई। हैं। भाई ये है RX 590 8GB 256 बिट DDR5 और इसके प्राइस हैं 29,000। अच्छा, ठीक हो गया अपना हमजा भाई। आइए तब चलते हैं। ये है 470 8GB MSI का ब्रांड है, 10 बाय 10 कंडीशन पर है। 8GB 256 बिट DDR5 DirectX 12, ये भी आपको पड़ेगा 25,000 का। 25,000 का, ठीक हो गया। 470 8GB। ओके, आगे की तरफ चलते हैं हमजा भाई। फिर हमारे पास है गीगाबाइट का GTX 970 ट्रिपल फैन के अंदर होता है। 4GB 256 बिट DDR5 DirectX 12 और ये आपको मिलेगा 27,000 का। 27,000 का, ठीक हो गया हमजा भाई। आगे की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा है हमारे पास MSI 1660 सुपर GTX की सीरीज़ होती है। 6GB 192 बिट GDDR6 और इसकी भी आप कंडीशन देख सकते हैं और ये आपको पड़ेगा 48,000 का। 48,000 का, ठीक हो गया। आगे चलते हैं अपना हमजा भाई। रहन भाई, सबसे बेहतरीन चीज़ ज़बरदस्त लग रहा जो है। क्लाइंट ढूंढते हैं मार्केट में, अच्छा, 5700 XT नाइट्रो प्लस। ठीक है। ये है 8GB 256 बिट DDR6 256 बिट होता है ठीक है। और ये आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 57,000। 57,000 का हमजा भाई ने बताया, ठीक हो गया हमजा भाई। इसके अलावा हमारे पास ये है बॉक्स के अंदर आए हुए हैं ये भी यार ज़बरदस्त लग रहा है माशाल्लाह। 6600 8GB 192 बिट GDDR6। थोड़ा बाहर निकाल के दिखाइए हमारे व्यूवर्स को हमजा भाई। एक मिनट दिखा। जी जी, ये देखें व्यूवर्स, चीज़ देखें भाई आप माशाल्लाह।
तो इसकी क्या प्राइस लगाई है अपना हमजा भाई? ये है 60,000 का पड़ेगा, 60,000 रुपये का। 60,000 रुपये का पड़ेगा। 8 GB का कार्ड है, RX6600। ये देख लीजिए व्यूवर्स। ठीक हो गया हमजा भाई, आगे की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा कार्ड है हमारे पास गीगाबाइट का RX 590 8 GB 256 बिट GDDR5 256 बिट हो जाता है ये। ज़बरदस्त आप यार, कंडीशन देखें, बेहतरीन माशाल्लाह, ज़बरदस्त है यार। तो इसकी क्या कीमत लगाई आपने हमजा? ये है 32,000। 32,000 का। ज़बरदस्त, 30,000 रुपये का पड़ेगा। ठीक हो गया, आगे बढ़ते हैं हमजा भाई। बाकी GTX मिल जाएगा ये 1660 सुपर। ठीक है, ये है OC एडिशन होता है Asus टफ गेमिंग। ओके। 6 GB 192 बिट GDDR6 और ये आपको पड़ेगा तकरीबन 56,000 का। इसके अंदर 6 मंथ की वारंटी है, 6 महीने के अंदर की वारंटी के अंदर है। 6 महीने की वारंटी है। अगर मैं आपको ये दिखाऊँ, एक आध पीस खोल के दिखाइए दिखा प्लीज़ ज़रा हमारे, ये ज़बरदस्त। व्यूअर्स से देखें, अनबॉक्सिंग करवा रहे हैं भाई हम आप लोगों के लिए। देता हूँ। ये देखें लंबे कार्ड देखें आप, क्या बात है भाई, माशाल्लाह यार, ज़बरदस्त। ये सारी 10 बाई 10 कंडीशन पर है। दूसरी ये तरफ देख हम लीजिए ये व्यूअर्स। RX 590 है। इसकी 8 GB प्राइस आप बाद में बताएंगे? जी आपको मैं बाद में बता देता ओके। हूँ। ये है RX 590 GME एडिशन 8 GB 256 बिट DDR5। जैसे मैंने आपको अभी गीगाबाइट दिखाया था जी, और SFX दिखाया था, ये भी वही कार्ड है, पर ये है हमारी वारंटी के अंदर है। ठीक हो गया, अब आप उसकी प्राइस तो बताएं अपना हमजा भाई। GTX 1660 सुपर वाली MSI आपको मिल जाएगा 56,000 का। ये जो आपने हमें दिखाया था 56,000 का मिल जी जाएगा। 56,000 का। 6 ज़बरदस्त, मंथ ठीक की है, है। 6 मंथ के अंदर वारंटी के अंदर ही है। वारंटी के अंदर। और अगर हम नीचे वाले की बात करें हमजा भाई, जो उसके बाद आपने 590 दिखाया था। जी जी, ये आपको मिलेगा 38,000 का। इसकी भी 6 महीने की वारंटी के अंदर है, 6 मंथ की वारंटी है। ये भी आप दिखा रहे हैं हमारे व्यूअर्स को? जी ये भी मैं आपको खोल के दिखा देता अच्छी बात है, ज़रा व्यूअर्स को दिखा दें। हूँ। इसकी आप कंडीशन, ये व्यूअर्स इसकी कंडीशन देख लीजिए, इसको ज़रा उठा के दिखा दें तो ज़रा आसानी हो निकाल जाएगी। के दिखा देता हूँ। बेहतरीन। ये देखें व्यूअर्स, हम मेहनत करवा रहे हैं हमजा भाई से आप लोगों के लिए। ज़बरदस्त मशीन माशाल्लाह। अच्छा ये 8 GB वाला होता है, इसके अंदर लाइटें जलती हैं यहाँ पे ना। अच्छा, लाइटें लाइट वगैरह वाला। जलती हैं इसकी। ये सफ़ायर नाइटो होता है, जी। नाइटो प्लस में। तो इसकी क्या प्राइस बता रहे हैं हमजा भाई? ये है 38,000। 38,000 का आपने बताया है। ठीक हो गया हमजा भाई, और आगे की तरफ चलते हैं हमजा भाई। बाकी चलते हम दूसरे CPU कूलर वगैरह की तरफ से स्टार्ट करते हैं। आ जाइए। रैन भाई ये CPU कूलर है A400 एक्सीवेटर का, 4 हीट पाइप होते हैं इसके अंदर। इसके प्राइस आपको मिलेंगे 4,500 रुपये। ठीक हो और गया। यही दूसरा है हमारा A600 एक्सीवेटर का है, इसके अंदर 6 हीट पाइप होते हैं। ये आपको मिलेगा 5,500 रुपये का। ठीक हो गया। और एक्सीवेटर का हमारे पास है V90। ठीक है। V90 ये आपको मिलेगा 3,500 का। इसके अंदर 2 हीट पाइप्स होते हैं। ठीक हो गया। और ये थंडर का है स्टॉक कूलर, ये तो बॉक्स है। ये थंडर का हमारे पास प्राइम कूलर है। ओके, ये आपका फर्स्ट जनरेशन के से लेके ठीक है। 13 जनरेशन तक आपके 14 जनरेशन तक सपोर्ट कर देगा। ठीक हो ये गया। हर आपकी जनरेशन में लग जाएगा। बाकी डार्क फ्लैश का आपको मिल जाएगा Z4। ये बिल्कुल यही कहना चाह रहा था, अगर हम तो भी फ्रंट से दिखाइए ताकि हमारे व्यूअर्स को आसानी हो ये सके। 6,500 रुपये का है। ठीक हो गया। रेंज अच्छी है माशाल्लाह आपके पास। बाकी है आईगो का लाइव, ये है आपको मिलेगा 3,500 रुपये का, 3,500। ओके। आईगो का है 6694, ये 4 हीट पाइप होता है। ये आपको मिलेगा 4,000 रुपये का। ठीक हो गया। बाकी ये कुछ फैंस वगैरह है हमारे पास, RGB जिसको कोई फ़ैन एक्सटेंड लगाने वाला अलग से ARGB दोनों फ़ैन हमारे पास अवेलेबल है। अवेलेबल। नॉन RGB फ़ैन लेंगे वो आपको मिलेगा 800 रुपये का, और ये वाला आप RGB फ़ैन लेंगे आपको मिलेगा 1,400 रुपये का। 1,400 रुपये का। ठीक हो गया, आगे की तरफ बढ़ते हैं अपना हमजा भाई। बाकी मदरबोर्ड है यान भाई H310M MSI का प्रो VDH प्लस। खोल के दिखा सकते हैं हमजा भाई? जी रखो। तो भाई हमारे व्यूअर्स तो खोल के दिखाइए। ये देखिए व्यूअर्स, सही हो गया हमजा भाई। इसके प्राइस हैं रेहान भाई 18,000। 18,000 व्यूअर्स नोट कर लीजिएगा। आगे की तरफ बढ़ते हैं हमजा भाई। B450 DS3H V2, ये है
राइजन का मतलब वैसे बोर्ड होता है, इसके अंदर राइजन 5 2600 3600 ये आप सारी इसके अंदर लगा सकते हैं। 4M स्लॉट के अंदर होता है। ठीक हो गया। बाकी ये आ गया H6 110 गीगाबाइट का DDR4 का बोर्ड है, 12th जनरेशन। ज़बरदस्त। ये देखें व्यूअर्स, इसकी प्राइस क्या बताई आपने? इसके प्राइस है 28,000 गीगाबाइट। 28,000। ठीक हो गया। यही बोर्ड हमारे पास कलरफुल के अंदर भी है, इसके प्राइस है ये भी ज़रा खोल के दिखाएं ज़रा। इसके प्राइस हमारे पास 25,000 25,000 है। ये देखें व्यूअर्स, ज़बरदस्त हो गया हमजा भाई, बेहतरीन। चलते हैं गीगाबाइट की तरफ। और इसकी प्राइस बता दी आपने हमजा भाई? जी ठीक हो गया। ये 25,000 का था। ओके। और ये भी 550 है ओरस लाइट। ये भी राइजन का बोर्ड होता है, इसके अंदर राइजन के आप मुख्तलिफ प्रोसेसर लगा सकते हैं, 5600 5700 इसके अंदर सारे सारी मशीन जी। NVMe के साथ होता है, डबल NVMe का ऑप्शन होता है इसके अंदर, 4M स्लॉट्स। ठीक है। ये आपको मिलेगा 33,000 का। ठीक हो गया हमजा भाई। और दिखाइए इसके अलावा। इसके अलावा हमारे पास ये 12 और 13 जनरेशन का है, BMSI का B760MP प्रो। ठीक है। DDR4 के अंदर है, 4M स्लॉट होते हैं, इसके अंदर NVMe का भी ऑप्शन है। ठीक है। और ये आपको मिलेगा 36,000 का। 36,000 का। ठीक हो गया। 13 जनरेशन दोनों चलाता है। ज़बरदस्त हो गया। ये आपको गेमिंग के हिसाब से कोई LED चाहिए हैं 144 165 वाट्स, वो भी हमारे पास अवेलेबल है। वो दिखाएं हमारे को, बिल्कुल भाई, निकालें। ये निकाल के यहाँ दिखा पे सकते हैं ताकि हम व्यूअर्स को अच्छे तरीके से दिखा सकें ज़रा थोड़ी। जी जी मैं आपको ये देखें व्यूअर्स, हमने आप लोगों के लिए ये सारी चीज़ें कर रहे हैं ताकि आपको हर चीज़ क्लियर हो जाए। ये देखिए अनबॉक्सिंग करवा रहा हूँ मैं आप लोगों के लिए। ज़बरदस्त हमजा भाई, थैंक यू। ज़रा पकड़ो। ये देखें व्यूअर्स, ये कार्टन हमने इधर रख दिया और ये देखें इस तरह से इसकी पैकिंग होती है। इसकी हैंडल बहरहाल ये गिर गया, देख लीजिए व्यूअर्स, हम कितनी मेहनत करवाते हैं आप लोगों के लिए व्यूअर्स। ओहो क्या बात है। ये कर्व के अंदर LED ये है, दस अगर ये हटा नहीं सकती पन्नी, ये भी हटा दें। ताकि ज़रा नज़र आए ना हमारे व्यूअर्स, इतनी मेहनत कराई हमने। व्यूअर्स से देखें, एक तरह कंप्यूटर याद रखिएगा। क्या बात है यार, ये देखिए यार, हसीन चीज़ सामने आई निकल के यार। और ये इसकी सारी पैकिंग है और ये इसकी कर्व, इसकी ये देखें आप, ये हसीन यार, माशाल्लाह यार। तो इसकी हमजा भाई हमने इतनी मेहनत कराई है, तो इसकी प्राइस क्या रखी है आपने? ये है 40,000 रुपये। 40,000 रुपये में आपने 24 इंच के अंदर है, 180 हर्ट्ज है, 1080p रेजोल्यूशन है, कर्व के अंदर होती है। कर्व के अंदर है और बहुत ही प्यारी चीज़ है व्यूअर्स, आप आइएगा। रेड ड्रैगन की कंपनी के अंदर है। क्या बात है यार, ये ये भी देखिए आप मैं रेड दिखा देता हूँ व्यूअर्स को। ज़बरदस्त हमजा भाई, थैंक यू वेरी मच। जी हमजा भाई, और क्या दिखा रहे हैं? और रेहान भाई दूसरी LED हमारे पास दिखाइए, बिस्मिल्लाह कीजिए, वो भी दिखाइए। ये रेहान भाई, ये भी रेड ड्रैगन की है, 27 इंच 165 हर्ट्ज HDMI 1ms और फ्लैट के अंदर होती है 1080p रेजोल्यूशन। ये आपको मिलेगी 57,000 की। और दूसरी LED हमारे पास है थंडर के अंदर। अच्छा ये ठीक है। थंडर के अंदर है, 180p रेजोल्यूशन के अंदर है, 1080p के अंदर और 165 हर्ट्ज। और ये आपको मिलेगी 39,000 की। ठीक हो गया। बराबर में वही सेम चीज़ है? जी जी, ये भी दोनों सेम चीज़ है। ठीक हो गया। अच्छा ये तो LED हो गई, अब क्या दिखा रहे हैं हमारे व्यूअर्स अब को? आते हैं हम पावर सप्लाई की तरफ। आ जाइए, बिस्मिल्लाह कीजिए। रेहान भाई, ये गेमर्स के नाम से पावर सप्लाई है, इसकी 1 ईयर की वारंटी है और ये आपको मिलेगी तकरीबन 18,000 रुपये की। 18,000 रुपये की। जी ठीक हो गया अपना हमजा भाई। इसको मैं आपको दिखा चलूँ। हाँ अगर दिखा दे तो Quality ज़रा wise। यार, ज़बरदस्त यार व्यूअर्स, ये देखें। ये मिनी पावर सप्लाई होती है छोटी। खोलिए, मैं दिखा रहा हूँ, ये देख लें व्यूअर्स, ये चीज़ें होती हैं। बस ठीक है, ज़्यादा मत खोलिए हमजा भाई, ठीक है, व्यूअर्स आएंगे तो फिर समझ जाएंगे। ठीक हो गया। अच्छा हमजा भाई, इसकी प्राइस आपने बता दी 18,000 रुपये। जी ठीक हो गया। अब हम दूसरी तरफ चलते हैं। दूसरी ये भी गेमर्स की है पावर सप्लाई, ये भी ये ठीक है। 800 वाट है, ये ओके। आपको मिलेगी 22,000 की। 22,000 की मिलेगी। ठीक हो गया अपना हमजा भाई। और भी है कोई? जी, ये 850 वाट है गेमर्स की, ये आपको मिलेगी
23,000 की। ठीक हो गया हमजा भाई। ये भी आ गए हमारे पास गेमर्स की कंपनी चेंज हो गई है MQ पावर, नहीं ये भी गेमर्स की है। अच्छा गेमर्स गेमर्स की ये मॉडल अलग है, MQ पावर के अंदर है। अच्छा ठीक हो गया। और ये आपको मिलेगी 16,000 रुपये की। 16,000 रुपए की। ये देखें व्यूअर सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं और स्टॉक इनके पास बेशुमार है। और अब क्या दिखा रहे हैं हमारे पास दूसरी के अंदर यही आपको मिल जाएगी 850 वॉट मिनी वाली। सही है। ये जी जी ये आपको मिल जाएगी 23,000 की, 850 वॉट 3,000 की। जी। ठीक हो गया हमजा भाई। बाकी हमारे पास जैसे हल्की पावर सप्लाईयों में आईगो के अंदर मिल जाएगी बोलते जाइए, मैं दिखा 650 रहा हूँ। वॉट ठीक है। और 700 वॉट, 600 वॉट, इसको आपको अलग अलग प्राइस हैं। 650 इसकी आपको अब मिलेगी 9,000 रुपये की। ठीक है। 600 वॉट भी 9,000 रुपये के प्राइस हैं। 700 वॉट के हैं 11,000 रुपये। ठीक हो गया हमजा भाई। आगे की तरफ बढ़ते हैं हमजा भाई, और क्या दिखा रहे हैं? बाकी हमारे पास ये लिक्विड कूलर हैं ठंडर के। लिक्विड कूलर। ठंडर का लिक्विड कूलर है, ठीक है। एक्सीवेटर का लिक्विड कूलर है। ओके, इसकी क्या प्राइस है? एक्सीवेटर का 120 mm के अंदर है 11,000 रुपये का। और ठंडर के अंदर 1 to 40 mm कूलर है 17,000 रुपये का। 17,000 रुपये का। ठीक हो गया। अब इसके अलावा क्या दिखा रहे हैं हमजा भाई? इसके अलावा हम चलते हैं रेहान भाई केसिंगों की तरफ। केसिंगों की तरफ। ये देखें भाई, केसिंग आप देखें। और व्यूवर्स मैं अभी आपको दिखाऊंगा, इनका स्टॉक भी आ गया है माशाल्लाह, मेरे सामने ही आया है, जो कि अभी इन्होंने वीडियो की वजह से डिस्प्ले नहीं कर सके। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये देखें इनका स्टॉक ही आया, ये बाहर पड़ा हुआ है, ये आप देख रहे होंगे सारा स्टॉक ही इनका पड़ा हुआ है। ये देखिए आप, ये स्टॉक है इनका, जो कि अभी ये दुकान में रखेंगे, मेरी वीडियो की वजह से नहीं रख सकें अभी। ये देखें सारा स्टॉक जी। अपना हमजा भाई, ये मैंने स्टॉक भी दिखा दिया जो आया था, ताकि व्यूवर समझ जाएंगे भाई ये माशाल्लाह ठीक ठाक काम कर रहे हैं। जी। तो स्टार्ट करते हैं, कहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं? सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम ठंडा आर्मर से। करिए, बिस्मिल्लाह कीजिए। ये रेहान भाई ठंडा आर्मर है, 4 फैन के साथ होती है, ARGB फैंस के साथ। ठीक है। ये आपको मिलेगी 16,000 रुपये की। ये है बूश की पीकॉक। ठीक है। ये है पेन वाली वीडियो होती है, पेन टच वगैरह भी आप इसके अंदर कर सकते हैं। ओके। ये आपको मिलेगी 10,000 की। ठीक हो गया। डार्क फ्लैश की है, DN 150 इसका मॉडल है, और ये आपको मिलेगी 16,000 रुपये की। ठीक ये हो भी गया। 3 ARGB फैंस के साथ होती है। हाँ हाँ, ये भी डार्क फ्लैश की है, D1510। सही है। ये आपको मिलेगी वाइट के अंदर 16,000 रुपये की, 3 ठीक फैन हो के साथ, RGB फैंस के साथ। ज़बरदस्त। ये है ठंडर की डेजलर। तो बड़ा खूबसूरत लग रहा है जी। माशाल्लाह। ये है फैंस के साथ है 33,000 की, ARGB फैन के साथ। ठीक हो गया। ये है बूच की गॉडजिला। यार बहुत ही प्यारा लग रहा है जी, माशाल्लाह। गॉडजिला है ये बूच के अंदर। जी, ये जी। विदाउट फैन है 20,000 की। ओके, और फैन के साथ? फैंस के साथ किट वगैरह कोई ऐड करवाता है, 5 फैंस वाली, 6 फैंस वाली, ठीक है। उसके पे पैसे अलग होते हैं। कोई 5,000 की भी किट है और एक 9,000 की भी किट है फैंस की। मतलब जो जितना डालते जी, जी। जाएगा उस तरीके से उस तरीके से उस पर। जी। बाकी एक सिंगल आप RGB वाला भी फैंस लगा सकते हैं, 800 रुपये वाला। वो अच्छा। भी इसमें फैन लग जाता है। अच्छा, जी, RGB फैन। ज़बरदस्त। व्यूअर्स ये देख लीजिए यार, क्या हसीन चीज़ें और बड़ी ही खूबसूरत एंटीक पीस है यार माशाल्लाह। बाकी ठीक है हमजा भाई, आगे चलते हैं। ठंडर स्कार। ओके। ये है 4 फैंस के साथ होता है, ARGB। ओके। ये आपको मिलेगा 16,000 रुपये का। ठीक हो गया। बराबर के अंदर है बूश यूनिकॉर्न। ठीक है। ये है 3 फैंस के साथ है, ARGB। और ARGB इसके अंदर स्ट्रिप लाइट्स होती है, या ये आप चेक भी मतलब चेंज कर सकते हैं लाइट्स वगैरह। अच्छा, ठीक हो ये गया। आपको मिलेगी 18,000 रुपये की। 18,000 रुपये की। ठीक हो गया। ये कोगर का है हमारा MX 330। ओके। ये 3 LED के साथ फैंस के साथ होता है। ये ठीक है। आपको मिलेगा 12,000 रुपये का। ये मिलेगा व्यूअर्स आपको ब्लैक वाला वाइट के साथ जो है 12,000 रुपये का। बाकी ज़बरदस्त हो और गया भी हमजा भाई। नया जो स्टॉक आया मैं इसको एंड में वो भी आपके प्राइस कवर करवा देता हूँ। हमजा भाई, जो चीज़ें भी यार आई थी पीसी के हवाले से, जो कवर वगैरह जो भी है, जी जी। तो उसमें भी तो हमारे व्यूअर्स को कुछ दिखाइए आप यार। हाँ, मैं दिखाता हूँ रेहान भाई। बिस्मिल्लाह, आइए भाई दिखाइए। व्यूअर्स ये देखें, हमने इनको पकड़ लिया है। रेहान भाई अभी दोबारा हमारे पास स्टॉक में आया है पीकॉक, काफ़ी रनिंग आइटम रहा था ये, ठीक है। तो हमने इसको दोबारा रीऑर्डर करा था। तो इसके अंदर आपको वाइट एंड ब्लैक में दोनों मिल जाएंगे पीकॉक ठीक है। के अंदर। ये जगुआर है, ये इसके अंदर भी आपको दोनों कलर मिल जाएंगे, वाइट एंड ब्लैक। चीता प्रो है, इसके अंदर भी हमारे पास दोनों कलर अवेलेबल हैं, ब्लैक भी और वाइट। सही है। ये लॉइन आ गया, ये 4 फैंस के साथ होता है, ARGB फैंस के साथ। ठीक है। इसके अंदर भी हमारे पास दोनों कलर अवेलेबल हैं, ब्लैक भी और वाइट भी। ओके। ये आ गया बूस का चीता, ये होता है ब्लैक के अंदर। ठीक है। ये 3 ARGB फैंस के साथ होता है। और ये आ गया चीता प्रो,
इसके अंदर दोनों हमारे पास कलर अवेलेबल हैं, वाइट एंड ब्लैक, दोनों आपको मिल जाएंगे। ठीक है, और काफ़ी और भी मॉडल हैं यार कुछ खोल के दिखाइए हमारे व्यूअर्स को हमजा भाई। आपको दिखाता हूँ। हाँ, एक आध तो दिखाएं हमारे व्यूअर्स को। व्यूअर्स हम अनबॉक्सिंग करवा रहे हैं, बिल्कुल डब्बा पैक हमारे सामने आया। ये देखिए हमने हमजा भाई से आप लोगों के लिए, ये देखिए आप ज़रा प्लीज़, डब्बा पैक है बिल्कुल, ये नया माल आया है। ये हमजा भाई ओपन कर रहे हैं अनबॉक्सिंग। ये देखिए व्यूअर्स, क्या बात है भाई हमजा भाई, ज़बरदस्त। ये देखिए चीज़ तो बड़ी उद्यम लाए हो भाई हमजा भाई, माशाल्लाह। ये देखें व्यूअर्स, मैं आपको इसकी निकाल के दिखाऊँ पूरी। हाँ ज़रा बॉडी दिखाएं, ज़रा हम अपने व्यूअर्स को दिखा सकें ये बॉडी। यार पन्नी उतरने के बाद तो यार इसकी लुक ही चेंज हो गई है यार। अच्छा, इसमें आपको दोनों कलर अवेलेबल है मेरे पास, वाइट भी और ब्लैक भी। और ये 3 RGB फैंस के साथ अवेलेबल है। ये देख लीजिए व्यूअर्स, क्या ज़बरदस्त। 3 RGB फैंस के साथ। थोड़ा सा टेढ़ा कीजिएगा हम सभी इधर, फिर मैं व्यूअर्स को दिखा सकूँ। व्यूअर्स ये देखिए, ठीक हो गया हमजा भाई, बेहतरीन। इसमें आप और कौन सा कलर बता रहे थे? वाइट और ब्लैक। वाइट और ब्लैक भी है, ब्लैक दोनों अवेलेबल। अब व्यूअर्स हम हर डब्बा तो नहीं खुलवा सकते, तो आप आइए इनके पास और इंशाल्लाह ये आपको सारी चीज़ें चेक करा के आपको देंगे। और जो मर्ज़ी आपको आए, जितना गुड़ डालते जाएंगे उसमें उतनी मिठास होती चली जाएगी। तो गेमिंग के हवाले से अपना क्या नाम है हमजा भाई, आपने बहुत अच्छी चीज़ें दिखाई हैं, और जो व्यूवर्स या जो कस्टमर आपके पास आए तो उनको आप गाइड भी करेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह जो भी कोई नया क्लाइंट होता है, कस्टमर होता है, जिसको हाउनो नहीं है, अब आके मुझसे आप एडवाइस वगैरह ले सकते हैं। ज़बरदस्त हो गया। अच्छा, मुझे एक चीज़ और बता दी, अपने व्यूवर्स के लिए पूछ रहा हूँ कि मिनिमम कोई व्यूवर्स आता है तो उसके या कस्टमर आता है तो कहाँ से स्टार्ट है और कहाँ तक आपकी रेंज यार है? रेहान भाई, अलग अलग प्राइस होते हैं। जैसे मिनिमम तकरीबन 40,000 से लेके अच्छा गेमिंग पीसी जिसके अंदर GTA 5 और ये कॉल ऑफ ड्यूटी वगैरह के गेम चल जाते हैं, 40,000 रुपये का पीसी बनता है वो नॉर्मल केसिंग के साथ। अगर हम उसी में 8GB केसिंग करते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये वाला केस करते हैं हम, तो उसके साथ हमें पड़ेगा 50,000 रुपये का, 50,000 का। और मैक्सिमम फिर हमारे पास अच्छा बजट जो पीसी है i3 में बनता है 12th जनरेशन, 16GB रैम, 8GB फैंस की केसिंग के साथ, 256GB NVMe और 500GB हार्ड डिस्क, 500 वाट की पावर सप्लाई, i3 12th जनरेशन। यह हमारा 1,08,000 रुपये में मैक्सिमम में ये रेडी हो जाएगा। अच्छा पीसी, अच्छा पीसी बन इसके अंदर जाएगा। आप एडिटिंग वगैरह और गेमिंग्स वगैरह दोनों आप कर सकते हैं काम। ज़बरदस्त हो गया हमजा भाई, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया और हमारे व्यूवर्स को आपने अच्छे तरीके से गाइड भी किया, उसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। व्यूवर्स, आपने देखा हमारे भाई हमजा ने आपको अपनी शॉप इकरा कंप्यूटर पे, जो हम यहाँ पर आके विज़िट हमने किया, और इसके अंदर आपको हमने पीसी के हवाले से हमने आपको नई नई चीज़ें आपको दिखाई हैं। और अगर भाई एक बॉक्स को दिखाएं, भाई कैमरामैन हमारा दिखा सके, ये अगर आप देखें क्या खूबसूरत हसीन चीज़ है जो हमने अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाई। और इसकी ये चीज़ें यार आप आइएगा तो आपको देखने के बाद मज़ा आएगा यार कि क्या क्वालिटी है ये। तो हमजा भाई, आपने जो बताया कि वो 40,000 से लेके और 1,08,000 तक आप जो है पीसी रेडी कर देते हैं गेमिंग के हवाले से। अगर कोई उससे ऊपर की रेंज वाला बंदा कोई आता है तो क्या आप उसको भी रेडी कर देंगे? जी रेहान भाई, ये तो मैंने आपको ऐसा बजट पीसी बताएं, नॉर्मल 40,000 से नॉर्मल ही पीसी है ना। बाकी इससे और भी हमारे पास हाई अप के पीसी होते हैं, गेमिंग पीसी 2.5 लाख वाले हो गए, 3.5 लाख वाले हो गए, सारे हमारे पास। जी, सब आप अरेंज कर देंगे? जी जी, ज़बरदस्त। सब हमारे पास RTX वगैरह जो भी कार्ड हो सब हमारे पास अवेलेबल होता है। अवेलेबल है। व्यूअर्स, तमाम चीज़ें आपने नोट कर ली होंगी और यकीनन आपने वीडियो एंजॉय भी किया होगा। अगर आपने वीडियो एंजॉय किया है तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर एक और अमेजिंग वीडियो में, जब तक के लिए अपने भाई रेहान अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।